सब भाण भाइयों ने मेरी हाथ जोड़ की राम राम। और भाई एक दवाई बताऊंगी खांसी की, और कोई न्यू ना समझियो भाई यूँ ही बता दी अगली भाव की सारे पेड़ पौधा पाड़ के बगा दिया, बहुत गुणकारी है। और जो भी जड़ी बूटी से वह सारी औषधि से वह सारी जड़ी बूटी दवाइयाँ की हूँ भाई, और अपनी देसी दवाई कर लिया करो। तो यह सब बकान इसने और की तो और किमकन देंगे, हमारा बकान बोलना है। तो इसके पत्ते नीम जैसे हों, नीम के ज़्यादा लंबे हों, इसके बड़े से छोटे हों। इसका इसे उसका लंबी निमोड़ी लागेंगी, इसका गुठली लागे। तो इन बकान की गुठलियाँ न छाया में सुखा लो, छाया में सूख जा, जिदिन जला की राख बना लो इनकी, एक और में राख बन जा जी, खूब नानी रगड़ की न कपड़ छान कर लो, कत्ती बारीक रगड़ लो इसमें। और फिर बड़ा आदमी के लिए से 4 ग्राम ताई 4 ग्राम शहद में मिला के सुबह शाम चाट लो भाई। खांसी में कफ जम रहा हो उसमें पूरा लाभदायक से है। तो इसका प्रयोग आप करके देखो भाई। जाडम बाल कांदे तो उसकी मात्रा घटा दो, बड़े के लिए 4 ग्राम से, छोटे की घटा दो। शहद में लेनी से छाया में सुखा के और इसकी राख बना के अजद लेनी से भाई। और यो पौधा से इसकी पहचान कर लियो बकान से, इसने बकाने को इसके ये न्यू लागस गुठली, ये देख लो खूब पहचान कर लियो। दवाई कर लियो जाडा में गोलियाँ तो शीशी पे उड़ते तो यह कर लोगे, बालक ने दे के स्वाद है तो उसकी सेहत में भी फर्क रहेगा और उसमें तकलीफ भी नहीं होगी बार बार। सब भाण भैया ने मेरी हाथ जोड़ के रहा।